दोस्तों, आजकल सर्दी के मौसम में कोई भी चीज़ को गर्म रखना बहुत मुश्किल है और चाय के पानी को गर्म करना हो तो घंटों लग जाते हैं। लेकिन आजकल इलेक्ट्रिक केटल के आने से पानी को आप मिनटों में उबाल सकते हैं, बिना गैस या माइक्रोवेव के। इसको कहीं भी लेके जा सकते हैं और कहीं भी अपने रूम के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं और इसको इस्तेमाल करना बहुत आसान है। इसे ट्रैवल केटल भी कहते हैं क्योंकि इसका आकार छोटा है और ये पोर्टेबल है। कहीं जाना हो तो साथ लेके जा सकते हैं। अगर कभी आपके घर में गैस खत्म हो गई है और इंडक्शन भी नहीं है तो इलेक्ट्रिक केतली आपकी परेशानी खत्म कर देगी। इससे आप पानी उबाल के कई सारी चीज़ें मिनटों में बना सकते हैं, जैसे उबले अंडे, ओटमील, वेज राइस, चाय, मैगी नूडल्स, सूप, पास्ता आदि। याद रहे कि इसमें आप दूध उबालने की कोशिश ना करें क्योंकि इससे दूध जल सकता है और केटल को नुकसान पहुंच सकता है। जो केटल दूध को गर्म रखने के लिए बनाई जाती हैं उनमें तापमान नियंत्रित करने की सुविधा होती है। केटल को बिना पानी के मत ऑन करें, इससे केटल का हीटिंग एलिमेंट जल सकता है। आजकल बाजार में विभिन्न ब्रांड्स के इलेक्ट्रिक केटल उपलब्ध हैं। अगर आपके आसपास ये प्रोडक्ट उपलब्ध नहीं है तो आप इसे ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं। आइए देखते हैं कुछ पॉपुलर मॉडल्स। ऑरपेट 1.2 लीटर इलेक्ट्रिक केटल के साथ अपने रसोई के अनुभव को आधुनिक बनाएं। भरोसेमंद, गुणवत्ता और टिकाऊ, ये ब्रश्ड एल्यूमिनियम डाई कास्ट और स्टेनलेस स्टील से बना है। इलेक्ट्रिक केतली की सुरक्षा सुविधाओं में ऑटो शट ऑफ शामिल है, इंडिकेटर लाइट और लॉकिंग ढक्कन भी है। आसानी से पानी भरने और डालने के लिए केटल बेस से अलग हो जाता है। स्पाउट फिल्टर पानी को छलके बगैर समान रूप से पानी को बाहर निकालता है। ये ऑटो शट ऑफ हो जाता है जब पानी उबलने लगता है। ऑन ऑफ स्विच इस केतली के हैंडल के ऊपर स्थित है। इस केटल का पावर कंजम्पशन 1350 वाट है, जो कि कुछ ही मिनटों में पानी को उबाल देता है। कुछ ग्राहकों ने लिखा है कि इसकी तार थोड़ी छोटी है और इसकी मेटल बॉडी बाहर से काफ़ी गर्म हो जाती है, तो ध्यान से हैंडल करें। इसका क्रोम फिनिश भी काफ़ी लोगों को अच्छा लगा है। इसमें करीब 1.5 लीटर पानी आ जाता है, पर इसको ऊपर तक ना भरें क्योंकि जब पानी उबलता है तो छलक के बाहर आ सकता है, तो सिर्फ 3/4 ही भरें। फिलिप्स इलेक्ट्रिक केटल का बॉडी फूड ग्रेड स्टेनलेस स्टील से बना है। इसमें 3 सुरक्षा सुविधाएं हैं: स्टीम सेंसर, ड्राई बॉइलिंग और ओवरहीटिंग प्रोटेक्शन। आसान स्टोरेज के लिए पावर कॉर्ड वाइंडर भी है। आसान सफाई के लिए पॉलिश्ड स्टेनलेस स्टील फिनिश दी गई है। इसकी पावर कंजम्पशन 1800 वाट है और तार की लंबाई करीब 1 मीटर है, जिसके साथ 3 पिन प्लग है। क्योंकि ये 1000 वाट से ऊपर पावर कंज्यूम करता है, इसके लिए 15 एम्पेयर का सॉकेट चाहिए होगा। ग्राहकों ने इसके लाइटवेट डिज़ाइन, क्वालिटी, ड्यूरेबिलिटी और परफॉर्मेंस की सराहना की है। स्टील बॉडी काफ़ी लोगों को अच्छी लगती है क्योंकि प्लास्टिक बॉडी वाली केटल से कभी कभी पानी गर्म होने पर प्लास्टिक की स्मेल आने लगती है। ऑरपेट का ये 1 लीटर केटल सिर्फ 850 वाट पावर लेता है और ये 5 एम्पेयर के सॉकेट में भी लग जाता है। कुछ हैवी ड्यूटी केटल्स 1000 वाट से अधिक पावर के होते हैं, जिसमें आपको बड़ा 15 एम्पेयर का सॉकेट चाहिए होगा, नहीं तो घर की पावर सप्लाई ट्रिप कर जाएगी। कम वोल्टेज के कारण इसमें पानी उबलने में बाकी केटल्स की तुलना में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है, जो कि 5 से 10 मिनट है। इसका बॉडी प्लास्टिक का है और इसमें ऑटो शट ऑफ और ड्राई प्रोटेक्शन दी गई है। इसकी तार छोटी है और इसको साफ करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है क्योंकि इसकी ओपनिंग थोड़ी छोटी है। इसमें 3 कलर अवेलेबल हैं: नीला, हरा और पीला। प्रेस्टीज इलेक्ट्रिक केटल में ऑटोमेटिक कट ऑफ फीचर है जो उपकरण को नुकसान से बचाता है। इसका पावर कंजम्पशन 1500 वाट है, जो स्टोव टॉप और माइक्रोवेव की तुलना में अधिक कुशलता से पानी उबालता है। इसकी क्षमता 1.8 लीटर है, जो एक छोटे परिवार के लिए उपयुक्त है। ये पानी 5 से 6 मिनट के भीतर पूरी तरह से उबाल देता है। इस केटल में एक छन्नी लगी हुई है। इसको साफ करने के लिए आपको लंबे हैंडल वाला ब्रश इस्तेमाल करना पड़ेगा। ग्राहकों ने इसकी तार की लंबाई अधिक ना होने और हैंडल गर्म हो जाने की चिंता व्यक्त की है। मॉर्फी रिचर्ड्स इंस्टाकुक की सबसे बड़ी खासियत है कि इसका तापमान नियंत्रित किया जा सकता है, जिससे आप इसमें दूध गर्म कर सकते हैं और नूडल्स, चाय, सूप अलग अलग तापमान में बना सकते हैं। ये उपकरण 1200 वाट का उपयोग करता है। इसके अलावा इसकी क्षमता 1 लीटर है। इसमें ऑटो कट ऑफ और ड्राई बॉयल प्रोटेक्शन भी है। अगर केतली के अंदर कोई सामग्री नहीं है तो यह बिजली काट देता है, जिससे हीटिंग एलिमेंट का लंबा जीवन सुनिश्चित होता है। आप आवश्यक तापमान सेट कर सकते हैं। इस प्रकार आप अपनी आवश्यकता के अनुसार उबाल सकते हैं। इसका स्टेनलेस स्टील बॉडी उपकरण को मजबूती देता है। इस केटल को आप पानी या दूध को लंबे समय तक हल्का गर्म रखने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दूध गर्म करने के लिए कम तापमान की सेटिंग इस्तेमाल करें, नहीं तो दूध जल जाएगा। इसको साफ करना आसान है क्योंकि इसकी ओपनिंग काफ़ी बड़ी है। इन सब प्रोडक्ट्स की नवीनतम कीमत और अतिरिक्त जानकारी के लिए नीचे दिए गए लिंक्स पर क्लिक करें। धन्यवाद।